ये क्या, ये एलिफेंट यहाँ पे आखिर क्यों खड़ा हुआ है? अरे ये एलिफेंट आखिर क्यों खड़ा है यहाँ? अरे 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 ये क्या, ये तो बबलू मामा बैठा है यहाँ पे। और बबलू मामा के ऊपर ये क्या है? अरे ये तो गेंडा भाई है। अरे हमें तो बबलू मामा को बचाना होगा। अरे अरे और यहाँ पे क्या, ओ माय गॉड, ये तो बबली रानी है। और बबली रानी के सिर में ये छोटा बाबू कौन है? अरे आखिर हमें इसे भी बचाना होगा। अरे बबली रानी ने तो इस हॉर्स से इस बाबू को बचा के रखा हुआ है। नो, ये गेंडा भाई आखिर इतना परेशान क्यों है? ये गेंडा भाई के आगे कौन है, कौन है? अरे ये तो बहुत बड़ी सी छिपकली है जिसने हमारे कुक्कू के अंडे को पकड़ रखा है। कुक्कू तुम बिल्कुल परेशान मत हो, हम तुम्हारे अंडे को जरूर बचा लेंगे इससे। चलो हमें कोई सुपरमैन या हल्क ढूंढना पड़ेगा। अरे ये क्या, सुपरमैन तो यहाँ पंखा लगा के सो रहा है। अरे सुपरमैन जागो जागो, तुम्हें सबकी मदद करना है। अरे ये तो घोड़े बेच के सो रहा है। चलो आखिर चलते हैं आगे हल्क को ढूंढने। हल्क हल्क हल्क, अरे ये क्या, हल्क भी यहाँ सो रहा है। हल्क उठो उठो हल्क। अरे यार ये क्या हो गया है, ये दोनों तो घोड़े बेच के सो रहे हैं। आखिर अब मैं किससे मदद मांगू इनकी मदद करने के लिए? अरे ये क्या, ये हाथी तो मान ही नहीं रहा है, इस बाबू के पीछे ही पड़ा हुआ है। अरे नहीं नहीं नहीं, ये हाथी तो आखिर बाबू को बचाना चाह रहा है इस गेंडे से। अरे हाथी तुम बिल्कुल मत परेशान हो, हम जरूर तुम्हारी मदद करेंगे। चलो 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 सुपरमैन, अब तुम्हारे जगने की बारी हो गई है। अब तुम ज़्यादा देर बिल्कुल नहीं सो सकते हो। चलो उठो उठो, चलो आओ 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 आओ, ये हमारे बबलू मामा को इस गेंडे से बचा लो। चल गेंडा, ये ले, चल शुम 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 शुम। आखिर ले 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 गेंडा, ले ले, तू तो बिल्कुल नहीं बचेगा, ये ले ले ले। अरे हॉर्स से अच्छी बात नहीं है, वो तुम्हारा बाबू नहीं है, वो बबली रानी ने किसी बाबू को बचाया हुआ है। तुम बिल्कुल उसके लिए परेशान मत हो। अरे अरे ये घोड़ा तो मानने को तैयार ही नहीं है। चलो इसे अभी सबक सिखाना होगा। हल्का अब उठ जाओ, तुम्हें क्यों नहीं समझ में आ रहा है? आखिर तुम्हें बबलू रानी को बचाना ही होगा। ए घोड़े, अब तू बता तू क्या करेगा। चल ये ले ये ले ये ले ये ले ये ले ये ले ये। चलो अब तुम इस बाबू को ध्यान से इसके घर पहुंचा देना। अरे चिड़िया रानी ने तो अपना अंडा खुद ही बचा लिया। अरे वाह चिड़िया रानी, तुम तो कमाल की निकली। अरे चिड़िया रानी, तुम इस छिपकली को भी मार सकती हो। चलो चलो चलो, अपना जोश दिखाओ। चलो तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम कर सकती हो। अरे वाह, वेरी गुड, ऐसे ही इसे मार भगाओ। ये रहा कुक्कू का अंडा। चलो कुक्कू, ये लो ये लो ये लो ये लो ये लो, ये अपने अंडे को रख लो और तुम खुश रहो। वेरी गुड कुक्कू। अरे ये किसका घर है? अरे ये तो बबली रानी का घर है। अरे बबली रानी, तुम स्कूल क्यों नहीं गई हो? तुम्हारी सहेली तो तुमको स्कूल जाने के लिए बुला रही है। चलो चलो तुम स्कूल जाओ। अरे बबली जल्दी स्कूल आ जाओ, स्कूल के लिए लेट हो रही है, जल्दी आ जाओ जल्दी आ जाओ। अरे नो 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 नो, आखिर ये छिपकली कहाँ से स्कूल बस में आके बैठ गई है? अरे नो, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये छिपकली आके बैठ गई है। चलो चलो चलो, अब इस छिपकली से बचाना होगा। अरे बचाओ बचाओ, मुझे बचाओ, इस छिपकली से मुझे बचाओ। यहाँ बबली स्कूल जाने के लिए तैयार हो गई है। ठीक है मम्मा, मैं स्कूल जा रही हूँ। अरे नो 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 बबली, तुम वहाँ मत जाओ, तुम्हें बिल्कुल नहीं पता है, वहाँ पे एक बहुत बड़ी सी छिपकली है, मत जाओ। टक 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 टक। अरे ये क्या, यहाँ तो लिज़ार्ड है। हल्क हल्क कहाँ हो तुम? मेरी मदद करो। हल्क कहाँ हो तुम? हल्क तो यहाँ खर्राटे मार के सो रहा है। अरे हल्क उठो, वहाँ पे तुम्हें बबली रानी बुला रही है। चलो तुम्हें उसकी मदद करने के लिए जाना है। चलो चलो, आखिर मैं उसकी मदद करता हूँ। अरे ये क्या हुआ? अरे मेरे स्कूल की गाड़ी में देखो छिपकली आ गई है। तुम बिल्कुल चिंता मत करो, मैं उसे अभी भगा दूंगा। ये प्रम, ये शुम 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 शुम। चलो अब तुम स्कूल जाओ और अच्छे से पढ़ाई करना, मैं चलता हूँ। बबली और चिंकी दोनों ही स्कूल जाने लगती हैं। बाय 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 बाय, स्कूल चले हम, ला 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 ला, स्कूल चले हम। ये क्या, ये इतने ऊपर जेसीबी में कैसे आ गई है? इसे तो अब हमें बचाना होगा। और ये नीचे इतना बड़ा कैमल क्या कर रहा है? और ये यहाँ पे रानी विक्टोरिया भी खड़ी हुई है। रानी विक्टोरिया तो कितनी बड़ी है, ये तो इसे बचा सकती है, पर रानी विक्टोरिया इसकी क्यों मदद नहीं कर रही है? शायद रानी विक्टोरिया को इस ऊँट से डर लग रहा है।
रानी विक्टोरिया को समझाते हैं। रानी विक्टोरिया, तुम्हें इस बाबू की मदद करना चाहिए। तुम तो देखो इसके कितने पास जा सकती हो। ये छोटा सा ऊँट तुम्हारा कुछ नहीं कर सकता है। तुम तो इसे एक बार में ही मार गिरा सकती हो। चलो चलो चलो, तुम हिम्मत करो। ये लो। देखा ना रानी विक्टोरिया, तुमने इसे गिरा दिया है। चलो अब तुम इस बाबू को उठा लो। अरे वाह रानी विक्टोरिया, तुम तो बहुत अच्छी निकली। तुम तो इसको बच्चा ही लाई। रानी विक्टोरिया, तुम तो बहुत अच्छी निकली। आखिरकार तुमने इस बाबू को बच्चा ही लिया। अरे ब्रूम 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 ब्रूम। अरे वाह, ये तो कितनी अच्छी जेसीबी है। देखो, ये तो ऐसे फोल्ड भी हो जाती है। अरे वाह, ये तो बहुत ही प्यारी जेसीबी है। अरे ये क्या, चंपा भाभी कहाँ जा रही हैं? अरे लगता है चंपा तो जा रही है अपने बब्बू के लिए दूध लेने। चलो चंपा चलो। अरे वाह, यहाँ तो 3 काऊ है। अरे वाह, यहाँ तो 3 काऊ है। एक काऊ और 2 उसके बेबी। अरे वाह, ये बेबी तो कितने प्यारे हैं। ये तो बहुत अच्छे बेबी लग रहे हैं। चलो बेबी, तुम लोग अपने अपनी मम्मा का दूध पी लो। चलो चलो चलो, यहाँ से दूध पी लो। चलो तुम यहाँ से दूध पी लो। दोनों बाबू दूध पी लो और तुम घास खा लो, वरना चंपा आंटी तुम्हारा सारा दूध ले जाएंगी। ठीक है, तो चंपा आंटी भी आ गई हैं दूध लेने। चलो चलो, दूध लेने चलते हैं। मेरे बच्चे भूखे होंगे, मुझे दूध लेना है। छोड़ दो। चलो काऊ, मुझे दूध दे दो। छोड़ दो ना। चलो चलो, मीठा मीठा दूध दे दो। अरे ये क्या, ये गाय कहाँ भागी चली जा रही है? ये तो मुझे दूध ही नहीं देना चाह रही है। अरे अरे अरे, आखिरकार ये काऊ कहाँ भागी चली जा रही है? अरे आखिर इस काऊ को क्या हो गया है? ये क्यों नहीं दूध दे रही है? अरे आखिर तुमको क्या हो गया है काऊ? ये क्या हल्क, तुम कहाँ जा रहे हो? इस गेंडे भाई की सवारी करके तुम कहाँ जा रहे हो? चलो, मुझे लगता है तुम्हें आज मस्ती का मूड है। कुदुक कुदुक। अरे वाह, हल्क को बहुत मज़ा आ रहा है। चलो इसे और ऊपर जंप कराते हैं। ये अरे हल्क भाई, तुमको डर नहीं लगता क्या? मैं किसी से नहीं डरता हूँ। मैं तो सबको ये बिशुम बिशुम मारता हूँ। मैं किसी से नहीं डरता। चलो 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 गेंडा भाई, और ऊपर कूदाओ। अरे वाह, ये तो घर से भी ऊपर जा रहा है। इसे कितना मज़ा आ रहा होगा। आज मुझे दूध ही नहीं मिलेगा। चलो, आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय। आओ तो देखो, अपने घर जा रहा है। ये देखो, ये अपने घर जा रहा है। चलो चलो हॉर्स, तुम भी जाओ। जाओ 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 जाओ। चलो चलो हाथी, तुम भी जाओ। जाओ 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 जाओ। अरे ये क्या, आखिर मिवान ने इन तीनों को ऐसे क्यों पकड़ा हुआ है? काऊ, तुम कुछ बताओ। अरे तुम भी नहीं बोल रही हो। और हाथी तुम, और घोड़ा तुम तो कुछ बोल ही नहीं रहे